नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त, आपका योगा फ्रेंड विशदेव। और दोस्तों, आज बात करते हैं एक ऐसी बीमारी के बारे में जिस बीमारी से घर में कोई ना कोई 101% ग्रस्त रहता है। और खास तौर से वो इंसान जो थोड़ा फैटी होता है, मोटा होता है। और वो बीमारी क्या है? वो बीमारी है खर्राटे। रात को सोते वक्त, दिन में सोते वक्त, जब भी वो सोता है इतने जबरदस्त साउंड निकालता है, इतनी खतरनाक आवाजें निकालता है कि साइड में सोने वाला सो नहीं पाता। और जब आप उससे पूछेंगे कि भाई आप इतने जोर से खर्राटे लेते हो, हमारी नींद हराम कर दी, वो कहता भाई साहब मैं तो खर्राटे लेता ही नहीं। क्योंकि उसको थोड़ा ही पता चलता है, पता तो उसको चलता है जिसकी नींद हराम वो करता है। तो आज मैं खर्राटे का बहुत बढ़िया, बहुत आसान और बहुत कम समय में होने वाला इलाज बताने वाला। बहुत कम समय में, तुरंत असर, तुरंत पहले दिन से नहीं, 2 मिनट से 2 मिनट में खर्राटे गया। देखो कितना बढ़िया समाधान है। अब एक छोटी सी साइंस, छोटा विज्ञान आप समझ लें। क्या है, खर्राटे तब आते हैं हमारे सांस लेने के जो छिद्र होते हैं, अंदर जो एयरवेज होती हैं, वो जब संकीर्ण हो जाते हैं, रास्ते कम हो जाते हैं, मांस बढ़ जाता है अंदर का। उसके 2 तरीके हैं, या तो आप अनुलोम विलोम प्राणायाम चालू कर दें, रिजल्ट आएगा, परमानेंट आएगा, 100% आएगा, लेकिन आपको रेगुलर करना पड़ेगा। ठीक है। और दूसरा, अगर आप चाहते हैं रात में खर्राटे ले रहा है, इसके खर्राटे भी बंद कर दूं, तो उसका भी इलाज बताता हूं। बस आपको एक चीज का ध्यान रखना है, आपके 2 नासिका द्वार हैं, श्वास लेने के रास्ते हैं, नाक में 2 छिद्र हैं जहां से आप श्वास लेते हैं। जो राइट साइड का होता है वो क्या होता है? सूर्य स्वर। ठीक है, सूर्य नाड़ी, इसको सूर्य नाड़ी भी बोलते हैं। और दूसरी होती है चंद्र नाड़ी। राइट साइड को बोलते हैं क्या? सूर्य नाड़ी। और चंद्र यानी कि लेफ्ट साइड को बोलते हैं चंद्र नाड़ी। तो इनमें से एक नाड़ी, एक स्वर आपका खुला होना चाहिए, तो आपको साउंड नहीं आएगा, आवाज नहीं आएगी। और ये कब आती है आवाज? जब आप देखेंगे, आप प्रैक्टिकली देखना, जब कोई इंसान सीधा लेटा होता है पीठ के बल, तो साउंड के साथ सोता है, आवाज आती है खर्राटे वाली। जिसको खर्राटे, सभी नहीं, जिसको खर्राटे आते उसकी बात कर रहा हूं। जो स्वस्थ है, हेल्दी है, उसको कोई दिक्कत नहीं होती, उसका मांस नहीं बढ़ा अंदर का, आराम से हवा आ रही है, जा रही है, हवा आ रही है, जा रही है, कोई टेंशन नहीं। लेकिन दिक्कत उसको होती है जिसका अंदर का मांस बड़ा होता है, रास्ते में रुकावट होती है श्वास लेने में, तो वो साउंड के साथ आवाज जाती है। तो अब क्या करना उसको रोकने के लिए? इसमें यह जरूरी है एक स्वर आपका पूरा खुला हो, या तो सूर्य नाड़ी या चंद्र नाड़ी, सूर्य स्वर या चंद्र स्वर, जो भी आपका चाहें आप, जो भी आप चाहें। उसका तरीका क्या है? जब आदमी लेटा हुआ है, उसको करवट से लेटा दे, सीधा नहीं, उसको करवट से लेटा दे। आप देखेंगे जब वो सोएगा, आंख लगेगी, आवाज नहीं आएगी। सोएगा लेकिन आवाज नहीं आएगी। पूरी रात आराम से सोए। हां, आप कहेंगे वो तो फिर करवट ले लेगा जी, वो तो लेगा भाई। जब तक करवट नहीं लेगा, जब तक तो साउंड नहीं आएगी। और आप उसको करवट दिला के तकिया लगा दे तो नहीं आएगी। मतलब करवट से है, जब तक वो करवट में रहेगा उसको साउंड नहीं आएगी। अगर आपको आती है, आपसे कोई परेशान है, आप अपनी आदत बना लें करवट से सोने की। जो सोने की सही स्थिति है वो सीधा लेटकर नहीं है, सीधा लेटकर नहीं है, वो करवट से ही लेटना है। बाएं करवट से लेटे बहुत अच्छा है, बाएं से ना लेटे तो दाएं से लेटे, वो भी अच्छा है, लेकिन सीधा नहीं। उसकी हैबिट कैसे बनती है? हैबिट बहुत आसान है, तरीका उसका गुरुकुल में कराते हैं। अगर आप लोग गुरुकुल की पद्धति नहीं पता तो भाई कॉन्वेंट स्कूल है, कौन जानता है। गुरुकुल की पद्धति क्या होती थी कि आपको करवट से ही सोना है, ऐसी आदत डाली जाती है बचपन से। अब वो कैसे? तगड़ी होती थी, यहां पे तगड़ी बांधते हैं ना, तगड़ी बांधते तो तगड़ी में मोटी गांठ, नोट यहां पे लगाते थे पीछे,
जब भी सीधा लेटता है इंसान तो वो चुभेगी, जब चुभेगी तो आप तुरंत करवट लेंगे। समझ गए? अगर तकत पे सोते, डबल बेड पे सोते हैं, उसमें नहीं गांठ अंदर धस जाएगी में गद्दे में तो नहीं पता चलेगी। पहले तकत पे ही सोना उचित माना जाता था, आज भी उचित तकत पर ही सोना ही है। हार्ड होना चाहिए जहां पर आप सोते हैं, जो सतह, जो लेवल जहां पर आप सोते हैं वो हार्ड होनी चाहिए। ज्यादा हार्ड नहीं, हल्का सा थोड़ा सा गद्दा डाल, बहुत हल्का सा, लेकिन वो नहीं कि वो जो डबल डल्लप वाले गद्दे होते इतने मोटे और बैठे दुम ऐसे, नहीं, वो गलत है। तो हार्ड पर सोना है। और बस इतना ध्यान रखना है, मैं इतने कहना चाहूंगा कि आप अगर अपने आप को बदलना चाहते हैं तो एक तगड़ी ले ले, रात को सोते वक्त ही बांध ले, अगर पूरे दिन नहीं बांधना चाहते, और एक किसी भी रस्सी की ले ले और यहाँ पर मोटी सी गांठ लगा ले पीछे। ये हैबिट पड़ जाएगी 15-20 दिन में, उसके बाद आप करवट से ही लेंगे। बाकी और बहुत सी बीमारियां खत्म होंगी, वो अलग। हार्ट अटैक तक नहीं आएगा रात को सोते वक्त, समझ गए? तो बहुत आराम मिलता है इससे, आपका श्वास पूरा चलता रहता है प्रॉपर, आपको श्वास लेने में आसानी रहती है, और बहुत से बेनिफिट है। वो फिर लेटने का, कैसे लेटा जाता है, कैसे सोया जाता है, वो अलग से बताऊंगा फिर मैं। बस आज इतना जान ले, अगर तुरंत आप खर्राटे बंद करना चाहते हैं अपने या किसी अपने परिचित के, और वो अगर आप में थोड़ा सहयोग करे, तो आप उसको करवट दिलाकर सुला दें। आपके खर्राटे, उसके खर्राटे, जो भी खर्राटे लेता है उसके खर्राटे वहीं बंद हो जाएंगे, और बिना खर्राटे के आराम से बढ़िया नींद सोएगा, बढ़िया नींद आएगी। तो ये थी खर्राटे बंद करने की छोटी सी विधि, छोटा सा तरीका, छोटा सा मेथड, जो आप अपनाना चाहे तो अपना सकते हैं। बहुत फायदे का है, खर्राटे के लिए भी और आपके स्वस्थ शरीर के लिए भी। और भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दें, आप लोगों से प्रार्थना है, ताकि बाकी अपडेट्स आप तक मिलती रहे। रोज एक वीडियो आपको मैं देता हूं, और कोई भी आपको बीमारी है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप मुझे जरूर कमेंट्स बॉक्स में लिखें, ताकि मैं नई वीडियो आपको देता रहूं। ठीक है? आगे शेयर करना चाहे शेयर कर दें, ताकि दूसरे लोगों का भला हो। तो ये थी खर्राटे के ऊपर आज हमारी छोटी सी बातचीत आप लोगों से। तो उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। मैं आपका दोस्त, आपका योगा फ्रेंड विशुदेव, और यही कहूंगा कि योग करो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, खुश रहो, बचपन से जवानी की ओर, जवानी से फिर जवानी की ओर जियो अपनी जिंदगी। योग करने वाला कभी बूढ़ा नहीं होता। ओके, थैंक यू, टेक केयर।